वुमेन एक्टिविस्ट की सीरीज़ में हमने अब तक फॉरवर्ड ऑपरेटर, बैकवर्ड ऑपरेटर, शिफ्ट ऑपरेटर, उनकी प्रॉपर्टीज़ एंड फैक्टोरियल फंक्शन, इनके बीच के रिलेशंस, इनके इनका अध्ययन किया है। आज हम किसी पॉलीनोमियल को फैक्टोरियल में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं उसकी विधि के बारे में हम पढ़ेंगे। To convert a polynomial into factorial function. So fx is converted into ax is to factorial. Plus b x is to n minus 1 plus c x is to n minus 2 up to some constant k x is to 1 and constant another constant k 1. This is your polynomial function convert as in the factorial function. First method. First method, इसको हम direct method भी use कहते हैं, first method और direct method. When you put x equals to 0, x equals to 1, x equals to 2 and so on, then get the values of constant a, b, c up to k, k and k1. This is the ideal जो कि जिससे कि हम लोग किसी भी गिवन पॉलीनोमियल फंक्शन को फैक्टोरियल में कन्वर्ट कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल समझें डायरेक्ट मेथड को. फॉर एग्जाम्पल एफ एक्स इक्वल्स टू 2x cube minus 3x square plus 3x minus 10. This is your fx. So we write it to this factorial function as a constant. So this is equal to ax highest power 3. यहाँ हमने n particle में लिया highest power 3. So convert into factorial 3 plus b x 2 plus c x 1. Plus d. Firstly, we can write a given polynomial into a factorial function with the constant. Then expand the right hand side by using definition of factorial x n equals to x x minus 1 taking h equal to 1, x minus 2 and so on, x minus n minus 1. You have another definition taking h equal to 1. So use this definition in this factorial function. So x, then x minus 1, x minus 2, plus b, x, x minus 1, plus c, and then b. And 1 means same x. So you, when you put the definition of factorial function, x cube be written as x, x minus 1, x minus 2, taking h equal to 1, then x 2 means x, x minus 1, 1 तक लेकर 2 है पावर, then c, x and b. This is equals to 2x cube minus 3x square plus 3x minus 10. Then when you convert polynomial into a factorial function, then find out the value of the constant a, b, c and so on. So taking x equals to 0 first to find the value of first constant, then second x equal to 1, then the second constant and so on. So put here x equals to 0 in this equation, left hand side as well as right hand side. So 0 jaise put karenge x x 0 0, so minus 10 equal to a, dekhiye x equal to 0 means isko 0 kar dega, plus
b again 0 plus c into 0 plus d. This implies b equals to minus 10. This is equation 1, this is 2. Means हमने क्या किया, put x equal to 0, then 0, first term, second term 0, third term 0. This is your fx. So LHS side of minus 10 equal to right hand side, all three terms are 0, then d equals to minus 10. There again put x equals to 1 plus 10. Next, each and every time, this is the direct method, which is polynomial to convert it as a factorial function. Then taking x equal to 1. x equal to 1 एक नंबर यहाँ देखिए, ये जो टर्म है पॉलीनोमियल की 2 into 1 raised to cube minus 3 1 square plus 3 1 minus 10 equal to x equal to 1 एक नंबर ये जो ब्रैकेट है a 1 into ये 0 means आपका 0 होगा plus b 1 into फिर अगेन 0 plus c into 1 plus d. This is after simplification 2 minus 3 plus 3 minus 10 equal to a and b 0, then c plus d. Then put here from 2, d equals to minus 10. So this implies 3 से 3 cancel, और ये हो गया minus 8. Second part में solve करने पर आपके पास minus 8 equal to c minus 10. Therefore c equals to 2. This is the equation number 3. These are the constant terms की values हम निकाल रहे हैं. D equals to minus 10, c equals to 2. Then again put x equals to 2 in LHS as well as right hand side. So this implies 2 into 2 raised to cube. First they keep 2 into 2 raised to cube minus 3 2 square plus 3 2 minus 10 equal to, when you take it 2, first term is 0, 2 minus 2 is 0 ka. So first a into 0 plus b, 2 likhne par hamare paas 2 into 2 minus 1 plus c 2 plus d. When x equal to 2 put karne par LHS as well as second side, now x equal to 2 put karne par a jo hamara hoga constant hai, 2 minus 2 se 0, baki terms ka solution ye hai. Therefore solve karne par 8 to the 16 minus 4 to the 12 plus 6 minus 10 equal to a 0, then b is 2b plus 2c plus d. Put the value of c and d from second and third equation. C is 2, d is minus 10. This implies right hand part ko solve kar le aap 16 aur 6 22, aur ye phir again ye 22 0 kya dekhe 16 aur 6 22 ye 22, to left hand part mein hamara 0 equal to right hand part mein 2b plus c equal to 2, 2 2 is a 4, d equals to minus 10, d equals to minus 10. This implies twice b equals to 10 minus 4, b equals to 6 divided by 2, b equal to 3. This is the value of b. Similarly, last x equal to 3 put karne par, this example, put x equal to 3. x equal to 3 likhne par, LHS side se dekhe, 2 into 3 raised to cube minus 3, 3 square plus 3 into 3 minus 10 equal to x equal to 3 लिखने पर हमारे पास जो टर्म्स आ रही है चेक करें, 3 लिखने पर क्या होगा, a into 3 2 1 plus b 3 3 minus 1 plus 3 c plus d. Put x equal to 3 to find out the value of a. So 3, 3 minus 1, 3 minus 2, b 3, 3 minus 1, c 3 plus d. This implies 3, 3 is 9, 3, 3 is 9, 9, 3 is 27. So 2 into 27 minus 3 into 9 plus 9 minus 10 equal to 3 to the 6a plus 3 or 2 again 6b plus 3c plus d. Therefore, this is your 54 minus 27 plus 9 minus 10 equal to 6a plus put the value of b, b equal to 3 from the fourth equation, b equal to 3.
So therefore, 6 into 3 plus C equals to 2, 3 into 2, or D equals to minus 10. This implies 27 और 9 अभी आपके पास 36 माइनस 10 26. सो सॉल्व कर ले, मिस्टेक नहीं हो, चेक कर ले. 54 माइनस 27 27 और 9 27 और 9 36 में से 10 गया 26. इस राइट पार्ट में देखें 6a प्लस 18 प्लस 6 माइनस 10. इसको सॉल्व कर लीजिए तो अपने पास क्या हो जाएगा, 8 और 14 उधर जब उधर भेजेंगे तो अपने पास 6a इक्वल्स टू ये हो गया कितना, 24 माइनस 10 14 उधर भेजा अपन ने, 14 निकालेंगे तो 12, तो a इक्वल्स टू 2. दीज आर दी वैल्यूज ऑफ a b c एंड d. ये कांस्टेंट a फिर d c और b, पुट दी वैल्यूज ऑफ इन दिस फैक्टोरियल फंक्शन जो कि हमने इसको इस रूप में लिखा था, fx equal to we have given 2x cube minus 3x square plus 3x minus 10 is can be expressed into factorial function as a x raised to 3. So put here the value of a. A means 2x 3 plus b equals to 3, 3x 2 plus c equals to 2x 1 or b equals to minus 10. This is the conversion. This is the conversion of a polynomial into a factorial function. So this method is known as the direct method. When you simply apply to the definition of the factorial function, x minus 1, x minus 2, taking as x raised to 3, means हमारे पास जब 3 में given है, तो हमारे h equal to 1 लेने पर ये 2 तक घूमेंगे, फिर ये 1 तक, फिर ये constant. And इसको देखिए आप इस polynomial को, कि हमारे पास जो वैल्यूज हैं जो गिवन पॉलिनोमियल में एक ही टर्म है, एक का जो कांस्टेंट है वो सेम होगा और लास्ट में कांस्टेंट टर्म भी सेम होगी. आफ्टर सॉल्यूशन भी हमारे पास ये वैल्यूज, फर्स्ट वैल्यू हाईएस्ट डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल एंड द कांस्टेंट टर्म्स आर द सेम. देन सिमिलर वे में हम इसको आप ध्यान में रखना और इसको वापस हम एक अनदर मेथड जिसको सिंथेटिक मेथड बोलते हैं उस मेथड की सहायता से भी सॉल्व कर सकते हैं. वो भी मैं अभी आपको करके बताता हूँ. ए बी सी की वैल्यूज आप मेरी माइंड में रखें, सेम वैल्यूज आएगी, आपको उस मेथड से भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं. एग्जाम्पल सेम रखेंगे और इसको कन्वर्ट करेंगे बाय सिंथेटिक मेथड. सेकेंड मेथड, सेकेंड मेथड जिसको हम सिंथेटिक मेथड बोलते हैं, सिंथेटिक मेथड की सहायता से भी हम इसको फैक्टोरियल फंक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं. सिंपल सा मेथड है, हम लोग एक टेबल बनाएंगे और इसकी कोफिशिएंट जो आपके पास है, कोफिशिएंट गिवन है, उन कोफिशिएंट्स को उसी ऑर्डर में आपको रखना है. मीन्स हाईएस्ट डिग्री का जो कोफिशिएंट है वो फर्स्ट टर्म पर रहेगा, फिर सेकेंड हाइएस्ट, फिर थर्ड हाइएस्ट, फिर फोर्थ. अगर मान लीजिए कोई पॉलिनोमियल में पद नहीं है तो उसकी टर्म भी हमें लिखनी है. जैसे एग्जांपल 2 माइनस 3, 3 और माइनस 10, ये कोफिशिएंट्स है. हाइएस्ट टर्म का कोफिशिएंट फर्स्ट टर्म पे लिखेंगे, देन सेकेंड हाइएस्ट इज माइनस 3, फिर प्लस 3, माइनस 10. दिस इज द सिंथेटिक मेथड. फर्स्ट स्टेप पे हम फर्स्ट यहाँ लिखेंगे और बाहर फर्स्ट और यहाँ जीरो. वर्टिकली आप इसको ऐड करेंगे. पहला स्टेप है आपको इसको वर्टिकली ऐड करना है. वर्टिकली ऐड किया आपने तो आपका ऐड आएगा 2 मल्टीप्लाई बाय बाहर
साइड से आपको उसको मल्टीप्लाई करना है जो वन है एंड राइट डाउन हियर चेक करिए फर्स्ट स्टेप है वन एंड जीरो लिखेंगे पहला ये जो टर्म्स लिखी गई है ये पॉलिनोमियल के कोफिशिएंट्स के पद लिखे गए हैं फिर बाहर वन नीचे जीरो एंड वर्टिकली आप उसको ऐड करेंगे तो टू प्लस जीरो इज टू मल्टीप्लाई बाई बाहर के टर्म्स से वन तो वन टू जा टू अगेन ऐड करें माइनस वन फिर इसको बाहर से मल्टीप्लाई करें ये माइनस वन और टू और एक एक टर्म आप छोड़ते चले जाएंगे लास्ट टर्म को छोड़ दीजिए फर्स्ट स्टेप देन सेकेंड स्टेप इज टू अगेन इज जीरो टू जीरो अगेन वर्टिकली ऐड करें टू मल्टीप्लाई बाई बाहर फोर ये हो गया थ्री अगेन थर्ड स्टेप जीरो एंड ऐड करें वन दिस इज द फर्स्ट स्टेप दिस इज सेकेंड स्टेप दिस इज थर्ड स्टेप एंड दीज आर द वैल्यूज ए बी सी एंड डी दीज आर द वैल्यूज ऑफ कॉन्स्टेंट ए बी सी डी आप पीछे से चेक कर लीजिए ए इज ये टू बी इज थ्री सी इज टू एंड डी इज माइनस फोर माइनस टेन दिस मेथड इज कॉल्ड सिंथेटिक मेथड बस इस मेथड में आपको एक ही चीज का ध्यान रखना है अब सिमिलर वे में चेक कर लें कि ये सेम वैल्यूज हैं जैसे फॉर एग्जाम्पल वी आर गिविंग एफ एक्स इक्वल्स टू एक्स रेज टू फोर माइनस वन दिस इज ए पॉलिनोमियल ऑफ फोर डिग्री बट इनकी बीच की जो टर्म्स हैं पॉलिनोमियल की वो नहीं है और हमें इसको कन्वर्ट करना है फैक्टोरियल फंक्शन में सो दिस कैन बी रिटन एज ए एक्स रेज टू फोर प्लस बी एक्स क्यूब प्लस सी एक्स स्क्वायर प्लस डी एक्स वन एंड प्लस ई मीन्स जब आप इसको पॉलिनोमियल को फैक्टोरियल में हैं तो आपको लिखना उसी फॉर्म में पड़ेगा जो अपने पास दिया गया फॉर्म है बीच की टर्म्स नहीं है लेकिन जैसे सिंथेटिक डिवीजन मेथड से हम इसको करना चाहते हैं तो टेकिंग टेबल फर्स्ट स्टेप पर वन एंड जीरो देन टेकिंग द कोफिशिएंट वन आप देखिए इसमें क्यूब की टर्म नहीं है तो क्यूब का कोफिशिएंट जीरो फिर स्क्वायर नहीं है फिर एक्स नहीं है लास्ट कॉन्स्टेंट टर्म्स है देखिए x रेस टू 4 का कोफिशिएंट x क्यूब का कोफिशिएंट x क्यूब की टर्म नहीं है इसलिए हमने जीरो लिखा देन x स्क्वायर देन x एंड कॉन्स्टेंट सो इसको सिंपली ध्यान रखें x 4 माइनस 1 कैन बी रिटन एज fx इक्वल्स टू x 4 प्लस 0x क्यूब प्लस 0x स्क्वायर प्लस 0x लास्ट माइनस 1 इस फॉर्म में आप लिखें अगर आपने लिखने में इसको गलती की तो आपको ये आपका रिजल्ट गलत देगा अब बीच की टर्म्स आपके पास नहीं आई है इनके ए बी सी डी के कॉन्स्टेंट की वैल्यू निकालनी है सो दिस इज इक्वल्स टू फर्स्ट मेथड में आपको लास्ट टर्म छोड़नी है वन वर्टिकली ऐड करें वन वर्टिकली आप उसको ऐड करना है प्लस करना है बाहर से मल्टीप्लाई करें और यहाँ लिखें वन देन अगेन ऐड फिर वन फिर अगेन ऐड फिर वन और लास्ट मतलब इसको वर्टिकली आप ऐड करिए बाहर से मल्टीप्लाई करें यहाँ लिखें फिर वर्टिकली ऐड करें यहाँ लिखें अगेन सेकंड स्टेप लास्ट हम छोड़ दीजिए जीरो अगेन ऐड करें वन फिर यहाँ देखिए टू टू वन जो टू देन थ्री थ्री टू जो सिक्स तो सेवन देन थर्ड स्टेप जीरो अगेन ऐड करें वन फिर थ्री थ्री जा थ्री मीन्स सिक्स एंड फोर जीरो लास्ट इज वन तो दिस इज योर ए दिस इज योर बी दिस इज सी दिस इज डी एंड लास्ट वन ई These are the values of the constants A, B, C, D, E and put here in this form, in factorial function. So you can see that A equals to 1, so x raised to 4, convert into factorial. So factorial ko bracket hit 9, x raised to 4 plus 6x cube plus 7x square plus x raised to 1. And last term is minus 1. So this is your x4 minus 1. अब आप देखिए polynomial में हमें केवल x4 minus 1 की term given है. When you convert into factorial, जब आप इसको factorial में convert करते हैं, तो हमारे पास ये term भी आगे देखिए x cube, x square और x1. ये term भी आगे है हमारे पास. तो और इसका देखिए coefficient of highest term is 1. So इधर भी हमारे पास coefficient of highest term is 1. And कॉन्स्टेंट ऑफ माइनस वन इज अगेन कॉन्स्टेंट ऑफ माइनस वन मीन्स हमारे पास ये फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म
A is 1, loss is minus 1. This is the coefficient of highest term. This is the constant terms. Means ये दोनों same रहेगी, बाकी की values आपको change मिलेगी. तो ये conversion of factorial function, polynomial, given polynomial into factorial function. So this is the two methods, which is first method is direct method using the definition of factorial function, or second is synthetic method. Synthetic method is easier, but when you choose the coefficient of x, ध्यान रखना आपको ये ऑर्डर उसका सेम है. ऑर्डर अगर आपने तोड़ दिया तो आपका आंसर नहीं आएगा. इसका यूज कैसे होगा कि जैसे एक एग्जाम्पल एक और करा मैं आपको. फाइंड द फंक्शन हूज फर्स्ट डिफरेंस इज आपको एक फर्स्ट डिफरेंस आपको दिया हुआ है. ये क्वेश्चन ये है एक्स क्यूब 3x स्क्वायर प्लस 5x प्लस 12. फाइंड द फंक्शन हूज फर्स्ट डिफरेंस इज आपको क्वेश्चन में दिया हुआ कि हूज फर्स्ट डिफरेंस इज. वी नो दैट दिस इज योर एफ एक्स एंड दिस इज योर फर्स्ट डिफरेंस. इसको हम कहते हैं फर्स्ट डिफरेंस. सिमिलरली डेल्टा स्क्वायर एफ एक्स मीन्स दिस सेकंड डिफरेंस एंड सो ऑन. मीन्स जितनी हमारे पास है ऑर्डर ऊपर है उसी को हम कहते हैं फर्स्ट डिफरेंस. ये सेकंड डिफरेंस स्क्वायर को थर्ड को हम थर्ड डिफरेंस क्यूब को एंड सो ऑन. सो वी हैव गिवन डेल्टा एफ एक्स इक्वल्स टू एक्स क्यूब प्लस 3x स्क्वायर प्लस 5x प्लस 12. क्वेश्चन में हमें गिवन है कि फर्स्ट डिफरेंस. सो हमने इसको इक्वेट किया डेल्टा एफ एक्स के. ये क्वेश्चन में गिवन है और क्वेश्चन कहता है कि फाइंड द डिफरेंस. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन में कई बार पूछते हैं. सो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग इसको यूज करना है तो हमें इसका फैक्टोरियल फंक्शन में कन्वर्ट करना है. सो दिस इज इक्वल टू वी कैन रीड इट एज ए एक्स क्यूब प्लस बी एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स वन एंड डी. फर्स्टली हमें इसको कन्वर्ट करेंगे फैक्टोरियल फंक्शन में. फैक्टोरियल फंक्शन में कन्वर्ट करने के लिए आप लोग टेबल की सहायता से अपन कर लें 1, 3, 5, 12, 1, 0. अभी हमने पीछे से प्रीवियस पर भी सिंथेटिक मेथड यूज किया उसी को यूज करके हम लोग कर रहे हैं. Then 2, 0, 2, 0 again 1 and 2 which is equal to 6 and 3, 0, 1. This is your A, B, C and D. So this can be written as delta fx equals to x3 plus 6x2 plus 9x1 and 12. ये ध्यान रखना कि ये जो constant terms आपके पास थी x square और x में ये फैक्टोरियल में कन्वर्ट करने से करते समय नेक्स्ट आपके पास नई सीरीज नए कॉन्स्टेंट आ जाएंगे. इसको ध्यान रखना है ये हमारा अब यूजलेस है. हमने इसको कन्वर्ट कर दिया सिंथेटिक मेथड के थ्रू इनटू फैक्टोरियल. देन अब हमें एफ एक्स निकालना है. दिस इंप्लाइज 1 अपॉन डी करते हैं एक्स क्यू प्लस 6x2 प्लस 9x1 प्लस 12. हमने क्या किया इसको डेल्टा को नीचे की तरफ ट्रांसफर किया. जब हम फैक्टोरियल फंक्शन हमारे पास होता है फैक्टोरियल अगर फंक्शन हमारे पास है तो डेल्टा हमें फैक्टोरियल फंक्शन में यूज करते हैं तो सिंपल डेल्टा एज डिफरेंशिएशन यूज होगा डिफरेंशिएशन और 1 अपॉन डेल्टा फैक्टोरियल फंक्शन में ध्यान रखना एज ए इंटीग्रेशन. सिंपल डेल्टा अगर फैक्टोरियल फंक्शन पर यूज करेंगे तो डिफरेंशिएशन आउटकम कर रहा था और 1 अपॉन डेल्टा एज ए इंटीग्रेशन. सो जिस तरह से हम पॉलीनोमियल का इंटीग्रेशन अपन जानते हैं जैसे हम लोग इंटीग्रल की डेफिनेशन देते हैं x स्क्वायर इज x स्क्वायर प्लस 1 अपॉन n प्लस 1 प्लस सम कांस्टेंट k इंडेफिनिट इंटीग्रल. सो यूजिंग दिस x 4 अपॉन 4 प्लस 6x क्यूब अपॉन 3 प्लस 9x स्क्वायर अपॉन 2 प्लस 12x1 प्लस सम कांस्टेंट k. ये ध्यान रखना है कि जब हम फैक्टोरियल फंक्शन का इंटीग्रल कर रहे हैं तो वापस उसको फैक्टोरियल फंक्शन के फॉर्म में ही लिखना है.
इसका ध्यान रखना है, जैसे 3 है तो जैसे हम लोगों ने यूज किया इंटीग्रल का फॉर्मूला, फॉर्मूला वैसे ही होगा सेम, लेकिन इसको यूज करते समय इसको वापस लिखना उसी फॉर्म में है। अगर ये पॉलिनोमियल में आपको आंसर चाहिए तो इसको कन्वर्ट कर दीजिए वापस 1/4 x x - 1 x - 2 x - 3 4 की डिग्री 3 है एंड ट्वाइस x x माइनस 1 x माइनस 2 प्लस 9/2 x x माइनस 1 प्लस 12x प्लस सम कांस्टेंट k। Then you after simplification you get the polynomial of in terms of x whole powers। इस टाइप के जो हमारे पास और भी क्वेश्चन कई बुक्स में आपको मिलेंगे जो हमारे पास पॉलिनोमियल होंगे, उन पॉलिनोमियल को पहले हम लोग फैक्टोरियल में कन्वर्ट करें। फैक्टोरियल की सहायता से हम लोग इसको अगर सिंपल डेल्टा यूज करेंगे फैक्टोरियल फंक्शन पे तो डिफरेंशिएशन आएगा, अगर अपन 1/4 डेल्टा यूज करेंगे तो ऐसे इंटीग्रेशन आपका आ जाएगा और फाइंड आउट दी वैल्यूज ऑफ द फंक्शंस। और इसके नेक्स्ट वीडियोस में आप इसके जो बुक्स में क्वेश्चंस दिए गए हैं उन क्वेश्चंस को इन वीडियो को देख के आप और सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू।